हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। तो लास्ट वीडियो में मेरे कुछ दोस्तों ने मेरे को बताया था कि वॉइस कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं आ रही है, एक्सटर्नल वॉइसेस जो हैं वो ज़्यादा आ रही हैं। तो उनको ठीक करने के लिए मैंने थोड़ा रिसर्च किया और मुझे पता लगा कि HJ6 लेजेंड में एक प्रॉब्लम है। एक्सटर्नल माइक लगाने के बाद भी ये अपना इंटरनल माइक बंद नहीं करता है, जिससे हेलमेट के जो बाहर की आवाज़ें हैं वो भी ये साथ साथ कैप्चर करता रहता है। तो उसके लिए मैंने एक जुगाड़ सोचा है, और जुगाड़ ये है कि जो इसका वाटरप्रूफ केसिंग है उसमें मैं एक्सटर्नल माइक लगाने के लिए एक होल बनाऊंगा, जिससे कैमरा तो पूरी तरीके से बंद हो जाएगा एक्सटर्नल केसिंग के अंदर, वाटरप्रूफ केसिंग के अंदर। जब कैमरा वाटरप्रूफ केसिंग के अंदर बंद हो जाएगा तो उसका जो इंटरनल माइक है वो ज़्यादा वर्क नहीं कर पाएगा, और एक्सटर्नल माइक से ही जो वॉइस जाएगी उसके अंदर वो रिकॉर्ड करेगा। सीधे मिलता हूँ अभी आपको लक्ष्मी नगर सन्नी के घर पे, और वहाँ पे इसका वाटरप्रूफ केसिंग वाला जुगाड़ करते हैं, वो भी मैं अभी दिखाऊंगा आपको। A few moments later. कुछ ऐसा है कि हम लोग छत पे आ गए हैं, क्योंकि ये काम घर के अंदर करने वाला तो नहीं है बिल्कुल भी। मैं किसी को भी ये सजेशन नहीं दूंगा कि घर पे ऐसा कुछ करें। तो अभी HJ6 लेजेंड की जो एक्सटर्नल नॉइसेस आ रही थी उनको कम करने के लिए हमने क्या करा है, इसके वाटरप्रूफ केसिंग में फ़िलहाल जहाँ पे माइक लगता है वहाँ पे एक निशान लगा लिया है, ताकि ईजी रहे इसको कट करने के लिए। और अभी ये हमारे सन्नी महाराज पेपर कटर को गर्म कर रहे हैं मोमबत्ती पे। इसको कट करके फिर देखते हैं एक्सटर्नल नॉइसेस में कितनी कमी आती है। चलो अभी पहले हम करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ कमी आई है या नहीं। फाइनली अपना जुगाड़ पूरा हो गया है। हमने इसके वाटरप्रूफ केस में होल तो कर दिया है, बहुत खूबसूरत नहीं बना है बट काम चल जाएगा। जुगाड़ ऐसे ही होते हैं, क्या करें। अब देखते हैं क्या ये काम करेगा या नहीं। सो द मोमेंट ऑफ ट्रुथ, क्या ये काम करेगा। पहले कैमरा ऑन कर ले। कैमरा ऑन है। लग रहा है इसमें और थोड़ा काम करना पड़ेगा अभी। A few moments later. फाइनली थोड़ी सी और काट छाट करने के बाद अपना ये होल रेडी है। इसका वैसे तो एक नुकसान होगा कि अपना वाटरप्रूफ केस अब वाटरप्रूफ नहीं रहेगा, उसके लिए हम कुछ और जुगाड़ ढूंढ लेंगे। फ़िलहाल अपना माइक काम करे इसमें, ये ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, बिजी लिखा हुआ आ गया, इट मीन्स माइक काम कर रहा है। अब चल के एक मोटो व्लॉग करते हैं और देखते हैं एक्सटर्नल नॉइसेस में कोई कमी आई है या अभी भी उतना ही है, या फिर हमने वाटरप्रूफ केस को बर्बाद कर दिया खामा में। चलो मिलते हैं अभी थोड़ी देर में। ऑलराइट, तो अभी हम वापस आ चुके हैं अपने मोटो व्लॉगिंग सेटअप के ऊपर। अब इतना जुगाड़बाजी करने के बाद अगर एक टेस्ट राइड ना हो तो फिर बात ही क्या। तो फिलहाल ऑलमोस्ट अपने SJ कैम की वाटरप्रूफ केसिंग को बर्बाद करने के बाद और जुगाड़ करने के बाद अब देखते हैं कि शायद एक्सटर्नल नॉइसेस शायद एलिमिनेट हो जाएंगी। अगर हो जाती हैं तो फ़िलहाल भी ये वीडियो में रॉ ही डालने वाला हूँ। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि किस हद तक नॉइसेस कुछ कम हुई हैं या नहीं हुई। फ़िलहाल तो मैं घर की तरफ बढ़ रहा हूँ, क्योंकि सुबह ऑफिस के लिए बहुत जल्दी निकलना है। तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर यहाँ तक ये वीडियो देख लिया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार।